गांव में बाढ़ आ गई थी। चारों तरफ पानी, घर डूबे, लोग बीमार, किसी को बुखार, किसी को दस्त। उसी समय गांव में नई दुल्हन सावित्री आई थी। शादी को कुछ ही दिन हुए थे, लेकिन वह शहर में नर्स रह चुकी थी। सावित्री ने हिम्मत दिखाई। उसने अपना छोटा बैग खोला, दवाइयां निकाली और गांव वालों की मदद शुरू कर दी। बच्चों को ओट्स पिलाया, बुजुर्गों को बुखार की गोली दी और औरतों को समझाया, पानी उबालकर पियो, मच्छरों से बचो। धीरे धीरे बीमारी पर काबू पाया गया। गांव वाले भावुक होकर बोले, ये दुल्हन नहीं, हमारे गांव की रक्षक है। सावित्री मुस्कुराई और कहा, अगर हम सब साथ रहें तो कोई मुसीबत हमें नहीं तोड़ सकती।